पंखा कहीं
5 मीटर है मेरा बच्चा लाए तो कितना दाम दे दूंगी 100 की 100 ठीक है आगे समझ में रहा तो इन्हें हमारे फैक्ट्री में मार को नहीं सबसे अच्छा घर का बजट का खर्च कम है क्या खा छोड़े सामने पार्टी साल्टी का मतलब सब क्या करता आगा गया चाची कोई बड़ी बड़ी व्यक्ति का था तेरे पुत्र का था ते बेटे खानी हमने पुत्र जामिए पहली खानी बने और खाने वाले बने हो तो वाली हमने तो भाजे मैंने खाने तो मैंने खुआ मैंने तो कोई खाओ मैं चाची के हमारी रास्ते कौन नहीं तो या बोले सब खोल दूं अरे कले ना बुला तो मैं तो बुला कले ना बुला कले मेरे जेल ये कले के कोई नहीं कौन करता है भाई साहब ने लाया भाई साहब को लिया ना मतलब तो आपकी मैं बात का दिन रुपया था पहला भाई ऐसे के बोला था गाड़ी की बोल देगा अरे तू यहाँ जा बस आई दिखा मैं तो ही मतलब मैं अभी आ जाती आ भाई ले बेटा गोड़ू तेरा मारे भाई कौन लगती है भाई बच्चे कौन कर खाया कौन नहीं कर रहा चाची और बात दूसरी हम बेटी का कौन नहीं खाना बेटी हमारी बहन है मेरा चाचा कौन नहीं बैठा मेरा आदमी बोला मेरा चाचा कौन नहीं तू रानी की वाली कितना न खवाएगी ये खाड़ी मैं तो बोल रहा हूं तू रानी की वाली चाची क्या करेगी हां बात है हां तेरा कल्लू की दारू पीवे तेरा डैनी की दारू पीवे ठीक है तेरा बिंदर तेरा कुछ कौन दे रहा क्या कर रही है चाची क्या करेगी या हमारी इज्जत है बेटे को सच्ची हम खा लेते बड़ी बेटा ने कल्लू के मेरे को दिखाया तो जगह मैं तो मेरी मां जा रही थी मेरी मां गई चाचा हमने पढ़ रहे तो मसला काम करने वाली मैं भाई ना बोल रहा था सारी लुगाई थी बोलने की मैं देख लो यार खूब फंस गया किसके ब्याह में सारे मैं देख लो कना दान को ले रही मक्कल ना खड़ी होकर बोलियो चौक नून होगी तेरा अम्मो के छोरा कना दान को नहीं दिया मैंने सब दे दे कल लगा वाली थाकरी चुप के नहीं मेरा सिर चमका आदमी को जल्दी आएगा नहीं सुती जा हां पहले चाची को करना पड़ेगा हमको ले जा कभी नहीं पंखा ले पत्थर कभी भी ठीक कल दो लुगाई खड़ी मई बात चल रही एक खड़ी ब्याह चलेगी दूसरी खड़ी तीसरी खड़ी या तो खड्डी मोहल्ले को होनी बात जरूर चलेगी चाची आपने मारा बर्दाश्त को नहीं ठीक है हम देर लग रहे हैं हम तो गए हम का बात लगा देता है मैं चाची को दूंगा बेबस की बाहर थी किसना की बोले अबे जब उसकी तेरी चाड़ी बेटे देने लग रहे थे गाल रखा है अतना महंगा है देन ले इसलिए टिकी ना एक आनी जगह पड़ जा एक आनी चली जा तो आगे चल बोलेगी अपनी बात जा बोली फिर मेरे को फस बोलने लगी मैंने बोझ ना को मतलब कोई बोला रात बाप की बात को ये कहने की कोई जुट नहीं है मैं समझा ठीक है अब हमारे पास कुछ ले ले पापा से खर्च आएगी 10 कुछ कर लिया और दन्नू को दे रखा छोटा लेके अभी आज भगवान ने कृष्ण को डेढ़ बार देखी कितनी फैल रही है वो हमारे खुश होने क्या तेरा बच्ची रखा बोला होगा अभी तो मतलब जुट गया हमारा को लगा था कुछ पता नहीं ले लियो अब समझ में ना छोटा वाली ना कोनी लो फिर रे मुझे देखो कितनी लुगाई खड़ी हो हम 11 के 5 बजे मकल ने अभी तो मैं आपको तो अभी हम गवाह है सारी बोली कर सुना 19 साल हो गए गवाह फिर कौन देख लेगा ले नहीं रही है उनका बर्तन बोले कोनी ले लेगा अच्छा जितनी भी बात हो ना बोले मैं उदी पंखा बर्तन बगा के घर में मेरी बात है मैं जेठ की छोरी चली तो जेठ को मैं मैंने कच्चे को बोल दिया मैं जमा कर टाइट कर देंगे लो और वो भी लो बात जो कौन इसकी दोनों कान से खुल गई ए भला मार कर दे इसा अंगले ने कदी बैठी है और इसको भी ला लड़ा के उसे ये चीज सही कर दे थोड़ा टाइट और बात जो भी खुल गई इसकी तेरे बापे ने बोली अगवा ने बोली उसको बढ़िया कौन जो सारा कुर्तो फिरे कौन से कुर्तो फिरे हैं कौन से कुर्तो फिरे मैं नो पर मैं बोली खुला सीम रखो सो बात जो भी खुल ली है नो बोली अकना रिंग तो कर ना रिंग को छोड़ दो बाबू दस कौन रही हो के नाम है बाबी क्यों नो कर के कितना जाला नो सिले काढ़ो हां सिले काढ़ो और कपड़े बढ़िया कोनी मस्त न्यू गई चल सिले कॉस्ट ना लगा कॉटन को लगा ले तुमने ना भाभी यो लगा ले वस्त्र बढ़िया कोनी जिस वजह से हो होगा तो मेरे और तो ना भाभी और से जमा से फिटिंग करनी तो हम दिल्ली हमारी दिल्ली मेरी भी छोटा कसूर से करा दिया बात खुली है
फिर कभी खा लूँ बता दूँगा जी बता मारा पूरी पहन ले और बात जो करती है ऊपर तक करूँ क्या क्या करते हैं और जो तो करूँ ऊपर तक कर देते हैं ऊपर तक कर एक तो की मार दियो पूरी तो ठीक है मार पता है पर सिलाई मार ए नीचे से मैं बोल लिखा मेरे पूछने से नीचे से मेरे और ये और भी कि ना वापस भी आई नीचे बीच में स्ट्रेस ना करके और करके आप भी 10 मार्च की जाओगी 10 मार्च की 10 मार्च में हाँ 10 मार्च शिवरात्रि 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 आ रही Nice. So nice on me. क्या बजे लगे सो 12 12 बजे कौन लगा हटे 12 आध घंटा हुआ है मुंह पे मारूंगी कसम से भाई मारिए बेटा मोनिका रुकिए मम्मी 1 मिनट घर पे लगे हैं कहाँ और तो बस
है।